मॉर्निंग ऑल। काफ़ी दिन बाद में ब्लॉग आया मेरा। आज काफ़ी दिन से प्लान था कहीं जाने का और मैं काफ़ी दिन से प्लान बना रहा था कि कहीं जाऊं। तो आज हमारा प्लान है ओम बना जाने का, ओम बना दरबार जाने का। और कुछ टाइम में मिस हैपनिंग्स भी हुई, एक्सीडेंट भी और भी कुछ गाड़ी से रिलेटेड मेरे को लगता है कि कुछ रीजन्स है इसके पीछे। तो मैंने सोचा आज ओम बना के दरबार में जाके मत्था टेक के आ जाएं। और नई एक्टिवा ली, उसका भी एक्सीडेंट हुआ, उसका भी वापस सही होके आई है। मैं सोच रहा हूँ कि आगे कुछ मिस हैपनिंग नहीं हो, क्योंकि काफ़ी टाइम हो गया मेरे को बाइक वगैरह चलाते हुए। तो क्या है कि आज तक मेरा कभी एक्सीडेंट वगैरह नहीं हुआ था। पर क्या है कि पिछले टाइम से मैंने एक्टिवा लेने के बाद में काफ़ी टाइम से बार बार एक्सीडेंट के तक की हरकत हो जाती है, इसी के अंदर जाके गिर जाना। मतलब दिन अच्छे नहीं चल रहे, मान लो कि दिन अच्छे नहीं चल रहे। तो सोचा आज संडे भी है, मॉर्निंग टाइम दिन की शुरुआत ओम बना के दरबार में जाके करें। तो शुरू करते हैं, आज निकलते हैं ओम बना के दरबार के लिए। पहले यहाँ से निकलेंगे, अपना फ्रेंड है उसके पास जाएंगे, वहाँ से उसको पिकअप करेंगे। उसके बाद हम ओम बना दरबार की ओर निकलेंगे। तो चलो निकलते हैं। चलिए निकलते हैं, शुरू होते हैं यहाँ से। जय माता रानी, जय जगदम्बा। गाड़ी ऑन हो गई। जय जगदम्बा माता रानी, गणपति बप्पा मोरिया, जय माँ भवानी। निकलते हैं। अब यहाँ से पहले अपन जाएंगे, फ्यूल नहीं है अंदर तो पहले फ्यूल करवाएंगे फुल। उसके बाद में अपने फ्रेंड केससा को लेने निकलेंगे। पेट्रोल डलवा दिया। अब निकलते हैं सारण नगर की तरफ। वहाँ से केसरवना को पिक करेंगे। सुबह सुबह पतली पतली गलियों से निकल रहे हैं हम का मतलब रावत बना। और ब्लॉगिंग का एक अपना ही मज़ा है, मैंने लोगों को करते हुए देखा है। पर आज सुबह सुबह मैं पहली बार किसी राइड पे निकला हूँ और काफ़ी मज़ा आ रहा है। ये था सलमान भाई का स्टाइल। देखो पूरा टाइम निकाल दिया आज का। काफ़ी टाइम 7 बजे का था और आपको एक आदमी है ना हाथों में फ़ोन लिए हुए सामने आता हुआ दिखाई दे रहा है। ये आदमी बड़ा ख़राब है। इस आदमी को मैंने 7 बजे का टाइम दिया और ये आदमी अब आ रहा है और कैमरा लगाया और ये मेरे को पूछ रहा है ये क्या लगा रखा है। ये हमारी ऐश मौज है। टच होके
see colors in the mirror, things are getting clearer. Save me from decadence. Let the sky be filled with neon, pockets full of teardrops. Make me feel limitless. Make me feel limitless. I want that Berlin beat underground, twist me up round and round. I want that Berlin beat underground, twist me up round and round. I want that Berlin beat underground, twist me up round and round. Berlin beat underground, twist me up. I want that Berlin beat underground, twist me up round and round. Berlin beat underground. I want that Berlin beat. I want that Berlin beat. Hit you like an ocean. You won't be prepared. Anyway the wind blows, playing in the window, breathing with no air. We keep cool but we're not. We both know what we want. We keep cool but we're not. We both know what we want. We keep cool but we're not. We both know what we want. We keep cool but we're not. We both know what we want. I want that Berlin beat underground, twist me up round and round. I want that Berlin beat underground, twist me up round and round. I want that Berlin beat underground, twist me up round and round. Berlin beat underground, twist me up. I want that Berlin beat underground, twist me up round and round. Berlin beat underground. I want that Berlin अच्छा लगता है हम जैसे लोगों को जब हम जैसे दो पहिया वाहन वालों के लिए भी जगह रखी जाती है, अपनी प्रेजेंस दिखती है हमें भी कि हमारी भी कुछ तो रिस्पेक्ट है। ये तो कह देते हैं इधर घुस जाओ। Like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna
just like a spark that's breaking out. Can't make a stop, can't turn back now. We know that there's no room for doubt. No, we can't turn back now. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we're gonna light it up tonight. We're gonna light it up tonight. We're gonna light it up just like the sunrise. We're gonna light it up now. आते हैं गाड़ी अपनी। तो सामने ही है ओम बना दरबार। पहुंच चुके हैं हम ओम बना दरबार। ये हमारी प्रसाद हाथ में ले ली हमने। ये है दरबार पीछे ओम बना का। लो बाहर आ गए हम, और ये है हमारी एक्टिवा। इस पे हमने ओम बना का तिलक भी लगा दिया है, टीका भी कर दिया है और मौली भी बांध दी है इस इधर की तरफ। और अब मैं आपको बता रहा हूँ ओम बना की पूरी कहानी। मेरे साथ केसर सा है। केसर सा इधर आ जाओ। बना स्टोरी बताओ इनको, कितने साल पुरानी स्टोरी है? आई थिंक ओम बना की स्टोरी यहाँ से 30 या 40 साल पुरानी होगी। 30 या 40 साल पुरानी। 30 या 40 साल पुरानी है। ज़्यादा ही होगी। ज़्यादा ही होगी उससे पुरानी। उस समय क्या है कि कम ही लोगों के पास रॉयल एनफील्ड बुलेट होती थी। यहाँ के ठाकुर साहब थे, ओम बना के फादर का नाम क्या होगा? फादर का नाम तो याद नहीं होगा, मेरे को याद आएगा मैं आपको बता दूंगा। तो वो इधर से बुलेट लेके निकलते थे। उस समय बहुत कम लोगों के पास बुलेट होती थी, तो वो यहाँ से निकले थे। और यहाँ पे एक पेड़ है सामने, मैं आपको दिखाऊंगा। इधर मेरे पीछे की तरफ देखेंगे, ये मौली वगैरह लगी हुई है, पैक कर रखा है। ये पेड़ है पीछे की तरफ। यहाँ पे ओम बना का एक्सीडेंट हुआ था। एक्सीडेंट हुआ था तब
क्या था कि यहाँ पे एक्सीडेंट हुआ था और पुलिस आई, यहाँ से गाड़ी बरामद की और अपने थाने ले जाके रख दी। उसके बाद क्या हुआ कि जितनी बार भी वो गाड़ी को उठाकर थाने ले जाके रखते तो वहाँ से क्या होता कि गाड़ी अपने आप वापस इसी जगह पे आके खड़ी हो जाती थी। तो ये 1-2 बार नहीं 3, 4, 5 बार हुआ ये चीज़। तो फिर क्या हर बार गाड़ी वहाँ से यहाँ पे आके खड़ी हो जाती थी। तो यहाँ पे बस लोगों ने मारना शुरू कर दिया ओम बना को। फिर ओम बना का यहाँ पे मंदिर बनवाया और यहाँ पे अब काफ़ी अच्छा, मेरे पीछे देखेंगे ये पूरा एक होटल है, उधर एक पूरा मार्केट लगा हुआ है, अच्छी चीज़ें मिलती हैं, मतलब प्रसाद वगैरह लेनी हो, कुछ हाथ में ब्रेसलेट वगैरह, कुछ अच्छी चीज़ें वो सारी मिलेगी। मिठाई की दुकानें हैं और पीछे इतना बड़ा मंदिर परिसर बना दिया है इन लोगों ने, अच्छी ओम बना की ट्रस्ट बना दी है। ये थी ओम बना की पूरी कहानी। ये बहुत ही अच्छी जगह है और अपने तहे दिल से अपनी इच्छाओं को लेकर आप आएंगे तो आपकी इच्छाएं ज़रूर पूरी होगी। और एक बहुत अच्छी जगह है राजस्थान जोधपुर के पास पाली रोड पे। तो आइए और ओम बना से अपनी ख्वाहिशें, अपनी इच्छाओं के लिए प्रार्थना कीजिए और इसी के साथ निकलते हैं अब घर। ओके।